का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल ऑलराउंडर सिविल इंजीनियर पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के कुछ स्टेप्स जानेंगे। तो दोस्तों अगर आप एक साइट इंजीनियर हैं तो सबसे पहला काम आपका क्या होता है? सबसे पहले तो आपको क्या चीज की जरूरत होती है? एक ड्राइंग की जरूरत होती है। ठीक है, जब आपके पास एक ड्राइंग आएगा तो फिर आपको सबसे पहला काम वहां पर कौन सा होगा? उस ड्राइंग के हिसाब से जिस तरह का भी फाउंडेशन है उसके लिए आप क्या कराएंगे? एक्सक्यूएशन करवाएंगे। तो एक्सक्यूएशन करवाने से पहले क्या करेंगे? आप वहां उस एक्सक्यूएशन उस तरह के फाउंडेशन का आप लेआउट करेंगे, यानी कि उस फाउंडेशन का आप पोजीशन और डायमेंशन मार्किंग करेंगे। कहां पे? लैंड पे। ठीक है, तो दोस्तों बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में सबसे पहला स्टेप होता है लेआउट और एक्सक्यूएशन, यानी जिस तरह का भी एक्सक्यूएशन है, हो सकता है वो आपका फुटिंग फाउंडेशन हो सकता है वो आपका रफ फाउंडेशन हो, तो जिस तरह का भी फाउंडेशन है उसका पोजीशन और डायमेंशन मार्किंग करेंगे आप ग्राउंड लेवल पे। ठीक है दोस्तों, जब आप ये चीज कर लेंगे फिर आपका दूसरा नंबर क्या आएगा? अब दूसरा नंबर पे आप एक्सक्यूएशन करवाएंगे। हो सकता है आप में छोटा मोटा अगर फाउंडेशन है तो आप मैनुअली भी एक्सक्यूएशन करवा सकते हैं, लेकिन जहां पर बड़े साइड पे लार्ज साइड पे आप वहां पर उसका मैकेनिकली एक्सक्यूएशन करवाएंगे, यानी कि आप मशीन का यूज करेंगे एक्सक्यूएशन के लिए, जिसमें ज्यादातर कौन सा भी मशीन यूज होता है? एक्सक्यूएटर यूज होता है और जेसीबी यूज होता है, और एक जो उस मशीन को एक्टिवेट करते हैं और उसको दूसरी जगह पर डंप करते हैं डंपर के थ्रू। ठीक है दोस्त, जब हम एक्सक्यूएशन कर रहे होते हैं हमको इस चीज का ध्यान रखना होता है कि जो एक्सक्यूएटर जो मशीन ऑपरेट कर रहा है वो आपका जो लेआउट लाइन है उसके अकॉर्डिंग ही एक्सक्यूएशन करे। ठीक है, और दूसरा चीज इसका ध्यान हमें रखना होता है कि जिस लेवल तक हमें एक्सक्यूएशन करना है, जितने गड्ढे तक हमें एक्सक्यूएशन करना है उतने ही गड्ढे तक वो एक्सक्यूएशन करे, क्योंकि वो मशीन से कई बार उसको उतना अंदाज नहीं हो पाता है तो ज्यादा भी कर देता है। ठीक है दोस्त, जब आप एक्सक्यूएशन करवा लेते हैं तो फिर इसके बाद कौन सा आपका क्या काम शुरू आता है? पीसीसी कास्टिंग से पहले आपको एक्सक्यूएशन का जो बेड होता है उसको पूरी तरह से बराबर करना होता है, यानी उसका ड्रेसिंग करना होता है। जब आप ड्रेसिंग कर लेंगे फिर उसके बाद उसको कॉम्पैक्शन करना होता है। ठीक है, जब आप कॉम्पैक्शन कर लेंगे तो कई बार आपका उसका कोर कटिंग टेस्ट, यानी सॉइल का सॉइल जो आप एक्सक्यूएशन करते हैं उसका ड्राई डेंसिटी चेक करना होता है, और कई बार नहीं भी करना होता है। जब ये सब चीज आप कर लेते हैं फिर नंबर आता है पीसीसी कास्टिंग का। पीसीसी क्या होता है? किसी भी आरसीसी को सॉइल पर जो भी जब हम कास्टिंग मतलब रखते हैं, सॉइल के कांटेक्ट में लाते हैं तो उससे पहले हमें पीसीसी का एक लेयर, यानी कि प्लेन सीमेंट कंक्रीट का एक लेयर बिछाते हैं। ठीक है दोस्त, ये क्या करता है? इसका मेन वजह है ये देने का, ये जो आरसीसी में जो स्टील यूज होता है किसी वजह से अगर वो बाहर कवर कम पड़ा और स्टील बाहर निकला रह गया तो डायरेक्ट सॉइल के कांटेक्ट में नहीं आया। ठीक है दोस्त, पीसीसी देने का यही मेन रीजन होता है। तो सब इसके बाद आप कौन सा काम करेंगे? पीसीसी कास्टिंग करेंगे। पीसीसी कास्टिंग में आप पीसीसी कास्टिंग से पहले पीसीसी के लिए लेआउट करेंगे, उसके बाद फिर पीसीसी के लिए शटरिंग करेंगे, फिर पीसीसी कास्टिंग करेंगे। दोस्त जब आप पीसीसी कास्टिंग कर लेंगे फिर क्या करेंगे आप? फिर जिस तरह का भी फाउंडेशन होगा उस फाउंडेशन के लिए आप लेआउट करेंगे, साथ में जहां जहां कॉलम है वहां पे कॉलम का भी मार्किंग कर देंगे। ठीक है दोस्त, जब आप ये कॉलम का मार्किंग और फाउंडेशन का लेआउट कर देंगे फिर आपका काम कौन सा होगा? स्टील बाइंडिंग फॉर फाउंडेशन एंड कॉलम। वहां पर जिस तरह का भी स्टील लग रहा है फाउंडेशन में उसका बॉटम मेश बिछाएंगे, उसके बाद फिर कॉलम का स्टील खड़ा करेंगे, फिर अगर टॉप मेश है इस फाउंडेशन में तो फिर टॉप मेश बिछाएंगे। जब ये सब चीजें स्टील बाइंडिंग का काम कंप्लीट हो जाएगा फिर आपका काम होता है शटरिंग फॉर फाउंडेशन, यानी इस फाउंडेशन के लिए आप शटरिंग लगाएंगे वहां पे। ठीक है दोस्तों, शटरिंग बिल्कुल लेआउट लाइन के ऊपर रखते हैं। जब आप चारों तरफ से फाउंडेशन के लिए शटरिंग लगा देंगे फिर आपका काम क्या होता है? अच्छे तरीके से चेकिंग कर लेना कि शटरिंग सही क्वालिटी का है या नहीं, जो जिस तरह का भी जो चीज है शटरिंग प्रॉपर तरीके से लगा है या नहीं, शटरिंग का लेवल सही है कि नहीं, शटरिंग वाइल लगा हुआ है या नहीं, ये सब चीज जो भी ओवरऑल चीजें आप चेक कर लेते हैं। इसके बाद का नंबर आता है कॉन्क्रीटिंग फॉर फाउंडेशन। उस फाउंडेशन का आप फिर कॉन्क्रीटिंग कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके कई स्टेप्स हैं, तो आज मैं इतना ही स्टेप्स के बारे में आपके सामने डिस्कशन किया हूँ। नेक्स्ट को अगला स्टेप्स कुछ और स्टेप जो है वो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों तब तक के लिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब